ये जगह आपके लिए जन्नत है। सो हेलो एंड वेलकम बैक गाइस, दिस इज अपन सुमित राज। मैं आपको लेके आया हूं इंडियाज वन एंड ओनली क्रिकेट म्यूजियम, द ब्लेड्स ऑफ ग्लोरी। हंड्रेडची वॉल आहे इकडे, तुम्ही बघू शकता। ही पण खूप स्पेशल वॉल आहे। सचिन इनॉग्रेशनसाठी आला होता, त्यांनी पर्टिक्युलरली फक्त तेवढ्या एकाच बॅटवर ऑटोग्राफ केलेली आहे। त्यामागचं एक कारण आहे, ती मॅच 26-11 वेळेस खेळली जात होती आणि आपल्याला शेवटच्या इनिंगमध्ये 350 रन हवे होते, तर तो शेवटपर्यंत थांबला आणि आपण ती मॅच जिंकलो। सो यु नो दॅट्स वाय ही हॅज साइन्ड ऑन दॅट बॅट, टू यु नो शो हिज डेडिकेशन ऑर कमिटमेंट टुवर्ड्स इंडिया अँड द गेम। ईच अँड एव्हरी बॅट इज सेंचुरी। फॉर एक्झाम्पल ॲट सिडनी क्रिकेट ग्राउंड ॲट ऑस्ट्रेलिया, ही मेड 241 नॉट आउट इन 2004। सो दॅट एंटायर रेकॉर्ड इज रिटन इन ग्रेव ऑन इट अँड यु नो दॅट वॉज अ व्हेरी स्पेशल इनिंग्स। ही डिड नॉट प्ले अ सिंगल कव्हर ड्राइव इन दॅट मॅच, यु नो बिकॉज ही वॉज गेटिंग आउट अ फ्यू मॅचेस बिफोर ऑन कव्हर ड्राइव। सो ही डिसाइडेड यु नो आय एम गोइंग टू स्कोर अ सेंचुरी बट ही डिड नॉट प्ले इन कव्हर ड्राइव। सर बॅटिंग सोबर्स लाइक आई सेड वी हैव हिज बैट आउटसाइड, सो ही इज गिविंग द गोल्डन बैट टू सचिन ड्यूरिंग 2003 वर्ल्ड कप फाइनल। The jersey which he is wearing in this picture is right here with us, 2003 World Cup final jersey as well. So, ha punatlas photo Dinanath Mangeshkar Hotel hospital ke inauguration sathi aale hote dogi Lata Mangeshkar and Sachin Tendulkar. New Zealand madla photo ahe to khalta, ha then Harbhajan and one VVS Lakshman bahu shakta tumhi tya photo ra shakta. चॅम्पियन्स ट्रॉफीला आधी नॉकआउट कप म्हणायचे, तर नॉकआउट कप आपण 2000 साली पहिल्यांदा जिंकलो आहे, तेव्हा काढलेला हा फोटो आहे। 35 सेंचुरीज आहेत लिटिल मास्टर्स लीगला, इट वॉज अ रेकॉर्ड विथ सचिन हिमसेल्फ ब्रोक दॅट रेकॉर्ड, तर तेव्हा काढलेला हा फोटो आहे। त्यानंतर हे पाकिस्तान आणि इंडिया आहे असं सचिन थांबलेला आहे, तेव्हा काल कात्री करेल इन लाईफ लाईन कोच ॲज इंडियन कधी विसरू नाही शकत। विराट लिफ्टिंग सचिन ऑन द शोल्डर also quoted by saying that he has carried the entire nation's burden for 24 years. It's time for him to carry him on his shoulders, at least after he had won the World Cup. Every player in this team, you know, they were playing for Sachin. Time and again, you know, they were repeating the same thing that we are not playing for anyone but Sachin. And the jersey which he is wearing over here, we have it with us. 2011 World Cup final jersey we have. You know, this is our most prized or most important collection. Sachin gifted us this 2011 World Cup final jersey. Not just that, we have the entire 50th century kit with us, be it his chest guard, arm guard, bat, his cap, then one day kit we have with us. You know, we have a lot of Sachin and we have almost 20 Sachin Tendulkar. So out of those, only some few of them are over here. We actually have a lot of more things. Space is the issue at the moment. We can't accommodate it. Sagat, I mean, we have a lot of things. Jersey and trousers which he wore. He has also written the date on which, you know, he used that, which is the 58th Test Century at Centurion in 2010. Not many of those records still can be broken. Only one has been broken by Virat.
ex-player Poonam Yadav. That jersey as well, that is a Barbados jersey, not a West Indies jersey actually. He bats from 2016 properly. He has scored 4 centuries with this bat in the IPL, even when he had 4 stages. क्षणापर्यंत विश्वनाथ शेखर जेव्हा 34 सेंचुरी मारल्यानंतर असं त्यांनी 4 वेळा पॉईंट आउट केलं, 4 स्टेजेस आणि 4 सेंचुरी. We have Keane Williamson's jersey as well. He's New Zealand captain, one of the better person you would call him in cricket, one of the gentlemen of cricket. Then that's Glenn Maxwell. No one can forget his 200. You know, unwavering spirit he displayed when he made a 200. He couldn't even stand that match against Australia. So Herschel Gibbs is the first player to actually hit 6 sixes, even before Yuvraj. He did that in the 2003 World Cup against Netherlands. Then Aaron Finch also has the record of the fastest 150 to his name in T20 International. So that's the very bat he used to do that. We have Ajinkya Rahane's bat, AB de Villiers' bat, David Warner's bat with us. We have Kevin Peterson's bat as well, you know, one of the guys who revolutionized those reverse sweeps and innovative shots like that. This vintage cap collection also is very special. Because you'll see, you know, cats dating back to 1950s, especially the cap belonging to Ramakant Desai. If you see the emblem on it, it's not the BCCI emblem, it's the Indian government logo, or the, you can see the Sarnath logo. Two-time World Cup winner Clive Lloyd, his cap we have with us. Then Geoffrey Walcott's cap from England, that's a county cap. So Virat's room is the batsman section. Here we have a dedicated bowler section where you will see some of the most iconic stuff like Shane Warne Test debut jersey, then Anil Kumble's jersey from 1996 World Cup. He was the highest wicket taker in that tournament. Brett Lee's one day jersey, we have again another World Series cricket jersey belonging to Malcolm Marshall, one of the most deadliest bowlers of all time. Then we have some of the most fastest bowlers in the world. The shoes which they used during their career, we have those with us, especially these Brett Lee shoes. You can see that they are torn. But that's natural wear and tear, whereas, you know, Shoaib Akhtar has removed bits from nearest tools, you know, because fast bowlers do that to, you know, release pressure from there. So such things, you know, not many, even cricket fans are not aware of such things, you know, ki aisa bit wagere kaadta. James Anderson ki test jersey, one of the best swing bowlers, you can say. Then White Lightning, Alan Donald, who visited the museum recently during the World Cup, as he was the fast bowling coach of Bangladesh. So the jersey which he wore during the 1999 World Cup, we have it with us. You can see the difference as well in the jerseys of both the eras. This is, you know, quite baggy, whereas that is body again. There is no technical or scientific reason behind that, it's all fashion. And we have those huge shoes, they belong to Mitchell Starc. Then last World Cup final, Liam Plunkett, he wore brilliantly 2 wickets for just 42 runs, which he has written on those. And also you can see over there again a bit of from there it's being removed by Liam Plunkett. Then we have shoes of James Anderson, Stuart Broad, Sir Richard Headley, New Zealand all-rounder. The shoes used by them during matches. So most of the stuff over here it was used, so in the entire museum it's matches. People do special battle. You can see 2023 World Cup winning captain
फोटोग्राफ्स आहेत. तुम्ही ही बॅट बघू शकता, ही बॅट डेस्मन हिंजची आहे. ही वॉज अ वेस्ट इंडिज ओपनर, टॉप ऑर्डर बॅटर. ही इज ऑल्सो वन द 1979 वर्ल्ड कप अंडर क्लाइव रोड्स कॅप्टन. सो 1992 वर्ल्ड कप वॉज इज लास्ट वर्ल्ड कप. सो यू नो ऑल द टीम्स विच टूक पार्ट इन दॅट वर्ल्ड कप, दे हॅव ऑटोग्राफ्ड ऑन दॅट बॅट. बट ओवर टाइम यू नो सी यू कॅन सी यू नो दे हॅव फेडेड बिकॉज दॅट्स ऍक्च्युली अ मॅच बॅट. टीम्स वर्ल्ड कप जिंकले आहेत त्यांचे ऑटोग्राफ स्क्वॉड्स येते, फुल ऑटोग्राफ स्क्वॉड्स. आणि हे ऑटोग्राफ्स तुम्ही बघू शकता, दे आर ओरिजिनल ऑटोग्राफ्स, दे आर नॉट स्टिकर्स किंवा प्रिंट्स. हे आम्ही इंडिव्हिज्युअली किंवा टीम्स इकडे येऊन गेलेले आहेत आणि ऑटोग्राफ करून गेलेले आहेत त्या बॅटवर. आणि तुम्ही जगातल्या कुठल्याही रेप्युटेड, द मोस्ट रेप्युटेड म्युझियम, यू गो टू दॅट म्युझियम, यू विल नॉट सी सच काइंड ऑफ अ कलेक्शन, यू नो, वेअर यू आर यू विल फाइंड ऑल द वर्ल्ड कप विनिंग टीम्स. नॉट जस्ट द 1975 वर्ल्ड कप ऑर द लास्ट वर्ल्ड कप, बट इवन दिस वर्ल्ड कप 2023 वर्ल्ड कप चालू असतानाच या सगळे ऑटोग्राफ्स आमच्याकडे कम्प्लीट झाले होते. नॉट जस्ट वन सिंगल सेट बट मल्टिपल ऑफ देम. सो मोस्ट ऑफ दीज प्लेयर्स यू नो, हे सगळे प्लेयर्स 400 जास्त प्लेयर आत्तापर्यंत म्युझियमला येऊन गेलेले आहेत, इंटरनॅशनल प्लेयर्स. क्लाइव्ह लॉयड, जसं की वेन ही वॉज ICC प्रेसिडेंट, ही हॅड कम टू द वेन वी वॉज ICC प्रेसिडेंट. सो सिमिलरली मोस्ट ऑफ दीज गाईज, they know about the museum, they are aware about the museum, and the next generation players who are, you know, coming into four, we are spreading awareness among the museum. So yes, red ball section ithe red ball section, red ball test match madhe red balls vapartat, red season balls. So ja bowlers ne atparyanta 300 400 500 hun jaasta wickets ghetle tyanche autograph balls ahet ithe. आम्ही बऱ्याचशा ठिकाणी एक स्पेशल नोट ॲड केली आहे, जसे की हरभजन किंवा वसीम अक्रमसाठी तुम्ही बघू शकता की वेन दे हॅव कम हिअर पर्सनली दे हॅव ऑटोग्राफ्ड द बॉल अँड केप्ट इट ऑन डिस्प्ले. वी हॅव ऑल द इंडियन स्क्वॉड्स बॅट्स टिल अप टिल 23 दिस इयर. ॲक्च्युली दे आर जस्ट नॉट ऑन डिस्प्ले, बट यू कॅन सी 1975-79 वर्ल्ड कप जो आपल्यासाठी खूप वाईट होता असं म्हणतात लोक, कारण आपण दोन्ही वर्ल्ड कपमध्ये मिळून एक मॅच जिंकलो, दॅट टू अगेन्स्ट ईस्ट आफ्रिका विच वॉज अन असोसिएट नेशन ड्युरिंग दॅट टाईम. But these two squads were, you know, the story wasn't about the success or the glory which India achieved. You know, there was still some racism and bias during the 70s. And the World Cup had still not moved out of England. So, you know, our players did not get the proper allowance during that time. And so, they had to pay for the travel for their travel. Stuff like that. So, yes, let's say, it's such a contribution. It is not about success, it's about the commitment. And, 83 वी प्रूव्ड एव्हरीवन रॉंग इन द वर्ल्ड कप. 92 हा पहिला वर्ल्ड कप होता ज्याच्यामध्ये त्यांनी कलर जर्सी घातल्या, त्याच्या आधी सगळीकडे व्हाइट घालायचे. सो गाइस, दिस इज ऑल अबाउट प्लेट्स ऑफ ग्लोरी. आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा. प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और हां शेयर करना ये वीडियो अपने उन क्रिकेट लवर्स के साथ जिन्हें क्रिकेट में इंटरेस्ट है. तो ये कहानी है भाऊ साहब जोशी के जीवन भर के प्रयास और लगाव से बनाई हुई इस छोटी सी दुनिया की, जो आकार में वास्तविक दुनिया से 1:87 इस अनुपात में छोटी है. मेरा एक्सपीरियंस अगर आपको बताऊं तो बचपन में अगर आपने थॉमस एंड फ्रेंड्स वो कार्टून देखा हो, समझ लो वो टीवी से निकलकर सीधा आपके सामने प्रदर्शित हो रहा है. ग्रीन लाइट जल चुकी है, अब चलते हैं म्यूजियम में ऊपर.
छोटे से शहर को बनाने में बारीकियों का बहुत ध्यान रखा गया है। ट्रेन से जुड़ी हर एक जानकारी आपको करीब से दिखाई गई है, जैसे स्टीम इंजन का टर्निंग प्लेटफॉर्म, क्योंकि स्टीम इंजन रिवर्स नहीं चल सकते थे। स्टेशन के पास ही बना हुआ है कोयले का डंपिंग यार्ड, इंजन वहीं से कोयला भर के अपनी यात्रा शुरू करते थे। अब इस शहर में सिर्फ ट्रेन्स नहीं बल्कि रोपवे जैसे कि यातायात की ढेर सारी चीजें दिखाई गई है। आपको एक सीन फायर ब्रिगेड का देखने को मिलेगा, जहां पे अग्निशमन की एक छोटी सी गाड़ी बिल्डिंग में लगी आग को बुझाने जा रही है। जानकारी के साथ साथ अगर मनोरंजन का दिल करे तो यहां सर्कस भी मौजूद है, जहां पर अलग अलग करतब दिखाए जा रहे हैं। चालीस मिनट का ये शो इतना एंगेजिंग और इंटरेस्टिंग है, वक्त कब खत्म हो जाता है पता भी नहीं चलेगा। मुझे तो बड़ा मजा आया यहाँ पे आके, आप भी आना, आपको भी जरूर यहाँ पे मजा आएगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अब वीडियो को लाइक और कमेंट तो आप कर दोगे, लेकिन ये वीडियो शेयर करो अपने उन दोस्तों के साथ जो पुणे आने का या घूमने का प्लान बना रहे हो। और अगर आप वीकेंड का कोई प्लान बना रहे हो तो जोशी जी के इस ट्रेन म्यूजियम में आने का प्लान जरूर से बनाना। तो ये थी आज की कहानी जोशी जी के ट्रेन म्यूजियम से। अब मैं तो चला जोशी जी की स्वागत एक्सप्रेस में बैठ के अपनी मंजिल की तरफ। तो मिलते हैं अगले स्टेशन पे, सॉरी मिलते हैं अगले ब्लॉग में। आप भी आए, अरे भाई जब आ ही गए तो चलो साथ में देखते आगरा पैलेस घूमते और इसको एक्सप्लोर करते। लेकिन एक बात, घूमने से पहले एक बात बता दो, ये सिर्फ पैलेस नहीं, ये एक टाइम पे जेल थी गांधी जी की। यकीन नहीं आ रहा, सच में इसकी हिस्ट्री आपको बता। आगा खान पैलेस की बहुत बड़ी भूमिका है, क्योंकि गांधी जी ने अपने दो सबसे प्रिय लोगों को, यानी कि कस्तूरबा बेन जो उनकी वाइफ थी और महादेव जी देसाई, इन दोनों को उन्होंने यहीं पे खोया है। मीन्स उन दोनों का जो देहांत था वो आगा खान पैलेस में हुआ था जब वो यहाँ पे नज़रबंद थे। क्योंकि जब आप आगा खान पैलेस घूमने आते हो तो आपको वक्त का पता नहीं चलता। यहाँ पे जो शांति है ना, वो आपको एक मेंटल पीस देती है,
जो साइलेंस यहाँ पे है ना वो कहीं नहीं मिलेगा। एक्चुअली मुझे लग रहा है कि मैं यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ, तो मैं अभी शांति रखता हूँ। आप इसको देखो कैमरे के नज़रिए से, देखो कि भाई कितना है, और अगर नहीं आए हो तो भाई यहाँ पे आना तो बनता है, आना ज़रूर। फाइनली गाइस हमारा घूमना हो गया पूरा आगा खान पैलेस, हमने अच्छे से घूम लिया, अच्छे से एक्सप्लोर कर लिया, हिस्ट्री की जो बातें थी वो भी मैंने आपको बता दी। अब बारी आती है खाना खाने की। सो यार हर बार ये मत पूछा करो खाना खाना है कि ओके यार ज़रूरी होता है, देखो पहले पेट पूजा फिर काम दूजा, ये कहावत सुनी होगी ना अपनी। यस, तो अभी बात आती है खाना खाने की। तो खाना खाने के लिए आपको यहाँ पर मिलेगी एक कैंटीन जो यहीं की है ऑथोराइज, वहाँ पर खाना खा सकते हो। खाना थोड़ा एवरेज मिलेगा लेकिन ठीक है, वहाँ खा सकते हो, क्योंकि अगर आपको यहाँ खाना खाना है, भूख लगी है, तो यहाँ पे दूसरा कोई अदर ऑप्शन नहीं है, क्योंकि यहाँ से आपको 1.5 से 2 किलोमीटर दूर जाना पड़ेगा, फिर ही आपको कुछ खाने को मिलेगा। अब डिपेंड्स करता है अब जा पाओगे नहीं जा पाओगे, ठीक है। सो चलो अब मैं आपको कैंटीन लेके चलता हूँ, उसकी भी एक झलक दिखाता हूँ, फिर हम चलते हैं अपने घर। फाइनली मेरी चाय तो आ गई, पी के देखते हैं अभी कैसा टेस्ट। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा ना कमेंट करके जरूर बताना, वैसे आप बताते नहीं हो आजकल, बताया करो कमेंट वीडियो कैसा लगा। ठीक ठीक सी चाय है, याद नहीं है तो मीठी बहुत बना दी है, और बासी चाय को गर्म करके दिया है सबको लगा। तो ये थी सारी कहानी आगा खान पैलेस की, उसकी हिस्ट्री, उसकी सुंदरता जो मैंने आपको दिखाई। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और हाँ शेयर करना ये वीडियो अपने उन दोस्तों के साथ जो पुणे घूमने आने का प्लान बना रहे हैं लेकिन उन्हें पता नहीं कि कहाँ कहाँ जाना है। तो भाई इंडिया सर को फॉलो करो, आपको सारी चीज़ें मिलेंगी कि पुणे में आप कहाँ घूम सकते हो, कहाँ खाना खा सकते हो, कहाँ स्टे कर सकते हो, बहुत सी चीज़ें, ठीक है। सो ये वीडियो शेयर करना अपने ट्रैवलर फ्रेंड के साथ। सवाल ये है कि भाई आगा खान पैलेस आना कैसे और आगा खान पैलेस से जाना कैसे। सिंपल है, अगर सिटी बस से आ रहे हो आगा खान पैलेस के लिए शास्त्री नगर बस स्टैंड सबसे नज़दीक है, जो सामने ही है। शास्त्री नगर बस स्टैंड पर उतर जाना, वहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस है कुछ 100 या 200 मीटर्स, वहाँ से आप सीधा सीधा आगा खान पैलेस आ सकते हो। तो फर्स्ट मेथड, अगर आप मेट्रो से भी आओगे तो रूबी हॉल मेट्रो लास्ट रहेगा, रूबी हॉल मेट्रो से आपको फिर से सिटी बस पकड़ के आना पड़ेगा। और अगर आप शेयरिंग ऑटो या फिर इससे आ रहे हो तो आपको डायरेक्ट आगा खान पैलेस के लिए मिल जाएगा, जो 20 रुपीज़ पर सीट लेते हैं। लेकिन अदर वाले ये जो रेगुलर ऑटो चलते हैं ये आपसे 10 रुपये सीट नहीं लेगी, ये आपसे मीटर वाला चार्ज करेगी। ओके, सीधा सा सफर किया, गूगल मैप ने हमें घुमाया और फाइनली हम आके पहुंचे यहाँ। सो वेलकम बैक गाइस टू द चैनल, दिस इज इवन सुमित, और मैं आपको लेके आया हूँ पुणे में छुपी हुई एक यूनिक जगह पर। और यहाँ पे पूरा महाराष्ट्रियन ट्रेडिशनल गांव जो होता है वैसा दिखाने का पूरा ट्राई किया गया। चलो इसको एक्सप्लोर करते हैं, फिर देखते हैं हमें यहाँ क्या मिलता है। इस जगह पर कदम रखते ही मुझे एहसास हुआ कि मैं वक्त में बहुत पीछे चला गया हूँ। पंचायत नहीं देखी हो तो ये मेरे पीछे चल रही पंचायत, वो बैठे पांच पंच। तो भाई गांव का सबसे फेवरेट चीज जो होता है मेले में या फिर यात्रा में जो लगी जाती है वो होता है तमाशा। तो यहाँ तमाशा चल रहा है, वैसे सॉन्ग्स मुझे नहीं पता क्या है लेकिन यहाँ तमाशा आया हुआ है। भड़कते भड़कते फाइनली अब हम आ गए गांव के मार्केट में, जहाँ पे बहुत सी चीज़ें हैं, इतनी सारी एक्टिविटीज़ बताई गई है कि पूछो मत। जैसे पीछे वहाँ मेरे दशहरा का सीन बनाया हुआ है, रावण राम जी वगैरह, उसके बाद यहाँ पे पीछे कुश्ती का सीन बनाया हुआ है। ये भी यहाँ पे जब मेला वगैरह लगता है गाँव में तब कुश्ती अरेंज की जाती थी, तो यहाँ पे
इसका भी सीन लगाया हुआ है और भी बहुत सी चीज़ें हैं यहाँ पे देखने के लिए। लाइक आप पीछे अगर चलो मेरे साथ तो यहाँ पे मार्केट का सीन बनाया हुआ है उन्होंने। सब कुछ तो देखिए लेकिन एक इंटरेस्टिंग चीज जो हमने देखी नहीं वो अब देखते हैं। यहां लिखा हुआ है शिम्पी, शिम्पी बोले तो टेलर, ये रहे हमारे टेलर साहब। इतना सब एक्सप्लोर करने के बाद और इतना घूमने के बाद अभी भी मेरी इच्छा है कि मैं यहाँ घूमूं, लेकिन अब मेरी हिम्मत जवाब दे चुकी है क्योंकि मैं बहुत देर से यहाँ घूम रहा हूँ। यहाँ घूमते घूमते वक्त कब बीत गया मुझे पता ही नहीं चला। एक्चुअली ये जगह इतनी ऑसम है कि आपको टाइम का पता ही नहीं चलेगा। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना। हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू द चैनल, दिस इज द प्रिंस सुमित और मैं आपको लेके आया हूं एक अनोखी जगह से। सबसे पहले आप सभी को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं, हर हर महादेव। पानी देख रहे हो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना। अब आप अगर ये सोच रहे हो कि भाई इतना ब्यूटीफुल सीन जो है ये पुणे में कहाँ पे है, सो अब बात चल रही थी कि मैं कहाँ आया हूँ, तो मैं आया हूँ आत्मलिंगेश्वर महादेव जो विश्रांतवाड़ी से कुछ ही दूरी पर है। एक ब्यूटीफुल सा मंदिर है और उसी के पीछे है ये पानी का ब्यूटीफुल वाला सीन। बस इवनिंग में यहाँ पे ना सनसेट देखने का मज़ा ही कुछ और है। कोशिश करूँगा एक दिन कभी फिर से आऊँ सनसेट देखने के लिए। तो फिलहाल तो हम आए थे महादेव जी के दर्शन लेने के लिए, तो अभी हम लाइन में लगते हैं। बहुत लंबी लाइन है, महाशिवरात्रि है तो ऑब्वियसली लाइन होगी, तो अभी हम लाइन में लगते हैं महादेव जी के दर्शन लेंगे। बहुत सही जगह है, सो एक बार तो ज़रूर आना। वैसे पुणे में बहुत से महादेव जी के मंदिर है, फिर आप पातालेश्वर केव चल जाओ, बानेश्वर मंदिर, वैसे ही ये भी एक बहुत ही सुंदर जगह है जहाँ आप आ सकते हो और रिलैक्स महादेव जी के दर्शन एकदम एकांत है, मज़ा आएगा आपको यहाँ पे आके। चैलेंज देता हूँ, मज़ा बहुत आएगा। अभी मंदिर देखो, मंदिर इतना ब्यूटीफुल है ना, छोटा सा मंदिर है लेकिन इतना मस्त उसे सजाया गया है ना, बहुत सुंदर है। आप भी देखो, चलो चलते हैं। सारी भीड़ है, अभी इतनी लंबी लाइन लगी हुई है, इस लाइन से मुझे जाना है। Thank you.
अदरवाइज मेरे दर्शन बहुत अच्छे से होंगे महादेव जी के, आपके भी दर्शन अच्छे से होंगे। और अगर आपको ये वीडियो लोकेशन दोनों वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब वक्त आ गया विदा लेने का, लेकिन उससे पहले कुछ नए दोस्तों से मुलाकात कर लेते हैं। क्या नाम है तुझे? प्रणव गायकवाड़। प्रणव गायकवाड़। तुझे? योगिराज गुले। सो गाइज, ये थी आज की कहानी। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। सो दिस इज सुमित साइनिंग आउट फॉर टुडे। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। टिल देन स्टे ट्यून्ड टू इंडिया शोर।